हेलो दोस्तों दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल एग्जामिनेशन 2022 इसकी जो टाइपिंग टेस्ट है ना भाई, वो उसकी डेट आ चुकी है। और कब है भाई आपकी जो डेट है, इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। ऑफिशियल नोटिफिकेशन है भाई, तो वीडियो को लास्ट तक देखें और वीडियो को लाइक कमेंट कर दिया करें भाई, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। देखिए भाई, जो आपका टाइपिंग टेस्ट है ना, वो 17 अक्टूबर 2023 और भाई 19 अक्टूबर 2023 एट दिल्ली के अंदर, ठीक है भाई, कंडक्ट कराए जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर दे रखे हैं भाई, डेट दे रखी है 17 और 19 अक्टूबर, ठीक है। और जो आपके एडमिट कार्ड है वो जल्दी जारी कर दिए जाएंगे। यहाँ पर आप इस वेबसाइट पर जाके चेकआउट कर सकते हैं, या आप चैनल से जुड़े रहिएगा, मैं आपको बता दूँगा, ठीक है। और भाई यहाँ पर आपकी जो डेट दे रखी है ना, डेट टेस्ट वगैरह, उनकी जो डेट वगैरह वो चेंज नहीं होगी, यहाँ पर नोटिफिकेशन में दे रखा है, ठीक है। और एक महत्वपूर्ण बात और है भाई, मेरे चैनल पे आपको दिल्ली पुलिस कांस्टेबल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं भाई। 2 सेट मैंने करवा दिए हैं, तो भाई लगातार मैं आपको सेट कराऊंगा। जितने भी आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है दिल्ली पुलिस के, वो सारे करवा दूंगा। तो भाई वीडियो को 2 वीडियो मैंने करवा दिए हैं, उनको जाके देखिए। 40 प्लस क्वेश्चन है सभी में, तो वीडियो को जाके देखिए, लाइक कमेंट कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ठीक है भाई। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, राम राम।